क्या बन रहा है बे? ये हम बना रहे हैं सूप। अच्छा। वेजिटेबल सिर्फ 4-5 ही डाला यूज़ किया है मैंने। 3 टमाटर है और ये 2 गाजर, कुछ बीन्स और थोड़ा से चुकंदर। क्योंकि कम इसलिए क्वांटिटी में बना रही हूँ। और नमक भी डाल दिया है। अब इसमें पानी यूज़ करके अच्छे से 5-6 सीटी लगा देंगे। ओ बेब लाल लाल हो गया। मैंने होट पे यूज़ किया। दिखाऊं? होट पिंक करने का देसी उपाय बिना पैसे खर्च किए। नहीं, 2 आई थिंक 10 रुपए तो होंगे, बट मैं दिखा रही हूँ। ये क्या है? चुकंदर, जिसको हम बीटरूट भी बोलते हैं। कैसा लग रहा है? ओह पिंक अच्छा पिंक हो गया। देखा मेरा कमाल। भयंकर तो नहीं लग रही मैं? अब के लिप्स पे जूम करूं? नहीं, इतना नहीं दिखाना। ओह, एक से और दिखाती हूं। अभी देखा था मैंने ब्लश लाने के लिए। ओह देखो, कुछ फर्क पड़ेगा तो ही आप मुझे बोलना, मैं कार्टून न लगूं बस, ठीक है? हो गया मैम। पिंक पिंक कश्मीर की गुलाब हो। पक्का ना? ठीक है। ये ऐसा हो चुका है। यस बेब्स। थोड़ा सा रह गया, आधे हो गया। तो पीसोगे इसको? थोड़ा हो चुका, थोड़ा सा आ देती हूँ, है ना? ये हम थोड़ा सा जीरा भून रहे हैं। रात को बहुत बड़ा छन्नी होता था। हाँ, लेकिन इतना है नहीं। क्या करूँ? I like your watch. मैं तो कुछ भी नहीं खाया भाई। मैं वाईफाई यूज़ करती हूँ कंपनी में। मैं इसमें भी छान सकते हो आप, जो दूध पे ढक रही है देखो। हाँ, क्योंकि मैंने एक बार पनीर बनाया था ना, तो ऐसे ही छाना था उसका। हटाओ जरा से। कैसा लगा मेरा दिमाग? ये कहाँ थी दिन? मैं यहीं थी बस। लग गए ना? कौन से? देखो ना, हो गया। क्रश किया हुआ जीरा। अच्छे से मतलब अब देखो, खुशबू देखना इसकी अच्छी हो जाती है।